Let us go ahead with next question. Question number 15. A small body of mass m is attached to one end of a light inelastic string of length l. The other end of the string is fixed. The string is held initially taut matlab tight basically, and horizontal, and then body is released. The centripetal acceleration of the body and the tension in the string when the string reaches vertical position will be. तो पहले क्वेश्चन समझ लो अच्छे से, पहले अच्छे से क्वेश्चन समझ लो. आपके पास एक स्मॉल बॉडी है जिसका मास m है. इट इज अटैच टू वन एंड ऑफ अ लाइट इन इलास्टिक स्ट्रिंग ऑफ लेंथ l. द अदर एंड ऑफ द स्ट्रिंग इज फिक्स्ड. द स्ट्रिंग इज हेल्ड इनिशियली टॉट एंड हॉरिजॉन्टल. मतलब इनिशियली द स्ट्रिंग इज टॉट मतलब टाइट एंड हॉरिजॉन्टल, और इसके एंड पे एक स्मॉल मास है. आगे बोला है एंड देन द बॉडी इज रिलीज. तो बॉडी को आपने रिलीज कर दिया. जब बॉडी रिलीज होगा तो ऑफ कोर्स यू नो व्हाट इज गोइंग टू हैपन. व्हेन इट इज रिलीज इट विल स्टार्ट मूविंग अलोंग सर्कल. इट विल स्टार्ट मूविंग अलोंग सर्कल एंड देन इट विल रीच हियर एट द लोएस्ट पॉइंट. तो आपको बोला है then body is released, the centripetal acceleration of the body and the tension in the string when the string reaches vertical position will be. Vertical matlab lowest point pe. So kya kya find karna hai? Aapko find karna hai number 1 centripetal acceleration, number 2 tension. Centripetal acceleration agar chahiye to you need compulsorily v, because centripetal acceleration is v square by r. So v square by r, तो v पता होगा तो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन मिल जाएगा. एंड टेंशन, हाउ टू फाइंड आउट टेंशन इन द स्ट्रिंग इज सिंपल. लोएस्ट पोजीशन पे अगर आपको याद होगा सर्कुलर मोशन में टेंशन t इज ऑलवेज टुवर्ड्स द पॉइंट ऑफ सस्पेंशन विच इज o, एंड mg इज वर्टिकली डाउनवर्ड्स. तो mg इज वर्टिकली डाउनवर्ड्स, mg नीचे की तरफ होता है. गुड, mg इज हियर. Then if you remember, अच्छे से याद होगा तो T minus mg will provide necessary centripetal force. तो आप लिख दोगे यहाँ पे T minus mg equal to mv square by r. तो T equal to mv square by r plus mg. और याद रखना ये v square by r होता है centripetal acceleration जो आप वैसे भी find करने वाले हो. Good. तो इतना सबसे पहले पता होना चाहिए. देन हाउ टू फाइंड आउट व्हाट इज स्पीड, क्योंकि आपको पूछा क्या है एक्सेलरेशन. सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन के लिए आपको स्पीड चाहिए, तो v स्क्वायर बाय r चाहिए. r का तो प्रॉब्लम नहीं है, r इज नथिंग बट लेंथ. r इज लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग. ओके, तो लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग कितना है, l है. फाइन, आपको पता होना चाहिए कि a पॉइंट पे द पार्टिकल only has potential energy और b point पे it has only kinetic energy. तो equate करोगे potential energy at a equal to kinetic energy at b. potential energy at a is mg l. why l? because this is length, right? ये length है तो ये height भी कितना आएगा, equal to length. तो ये पता होना चाहिए, you should know that the height is nothing but mgh, and mgh is what is h? H is l. So itna aapko pata hoga, so you can solve this. Then I keep it here, very simple. So isko bhi baad mein likh denge, start yahan se karte hain. Potential energy at a equal to kinetic energy at b. MGL, YL, I have already told you that height is equal to length. Kinetic energy is half MV square, M or M, answer. So V square equal to 2GL. So V equal to under root of 2GL. हमें V नहीं A चाहिए. Acceleration, कौन सा acceleration? Centripetal. तो एक्सेलरेशन सेंट्रीपिटल इज वी स्क्वायर बाय आर, बट आर भी होगा एल. तो वी स्क्वायर
by R, but V square is 2GL upon L, cancel and answer. So centripetal acceleration is 2G. So 2G मतलब option number B. But ठीक है, tension भी find कर ही लो, because tension का formula हमने already यहाँ पे लिखा है. So you should already know it is M into centripetal acceleration. How much is centripetal acceleration? 2G. तो m into 2g मतलब 2mg और plus mg मतलब कितना 3mg. तो option number B. तो this 2g and 3mg. Question 15. Okay. So in such cases you have to apply concept of circular motion because हॉरिजॉन्टल पोजिशन से रिलीज करना और वर्टिकल तक आना मतलब इट बिकम्स अ पार्ट ऑफ सर्कल. कई बार आपको ऐसा भी दिया होगा, रिमेंबर, बिकॉज पेंडुलम यू विल बी सीइंग इन टू डिफरेंट चैप्टर्स. एक है सर्कुलर मोशन और दूसरे केस में होगा ऑसिलेशन. उस केस में एंगल स्मॉल होता है, तो फॉर स्मॉल एंगल यू कैन नॉट ट्रीट इट लाइक अ पार्ट ऑफ सर्कल, यू जस्ट हैव टू ट्रीट इट लाइक लीनियर मोशन. कौन सा मोशन? ऑसिलेटरी. तो याद रखना. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, द सेम क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ पेंडुलम, 17 नंबर. अ पेंडुलम कंसिस्टिंग ऑफ अ स्मॉल स्फीयर ऑफ मास m सस्पेंडेड बाय एन इनएक्सटेंसिबल एंड मासलेस स्ट्रिंग ऑफ लेंथ l इज मेड टू स्विंग इन वर्टिकल प्लेन. If the breaking strength of the string is 2mg, then the maximum angular amplitude of the displacement from the vertical can be. So, ऐसा है, हमारे पास एक string है और string के end point पे एक mass attach किया है and it is made to swing in vertical plane. मतलब it can perform oscillatory motion. मैं तो थोड़ा सा change कर रहा हूँ because you need to know कि इसको आप गुड अमाउंट ऑफ हाइट पे लेके गए तो पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे चेंज होगा. देन इट इज मेड टू स्विंग मतलब इट इज स्विंगिंग लाइक दिस इन वर्टिकल प्लेन. और मैक्सिमम टेंशन, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ मतलब मैक्सिमम टेंशन विच इज 2mg. ये एंगल थीटा है. क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको पूछा क्या है, आपको पूछा है व्हाट इज द मैक्सिमम एंगुलर एम्पलीट्यूड मतलब व्हाट इज थीटा इन शॉर्ट, राइट, ऑफ द डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द वर्टिकल पोजीशन. सबसे पहले ये पता होना चाहिए, जब उन्होंने बता दिया ब्रेकिंग स्ट्रेंथ मतलब मैक्सिमम फोर्स यू कैन अप्लाई ऑन द स्ट्रिंग, उससे ज्यादा किया तो स्ट्रिंग टूट जाएगा. तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ मतलब मैक्सिमम टेंशन वो कहाँ पे होगा? लोएस्ट पोजीशन पे. क्यों? क्योंकि मैक्सिमम टेंशन यहीं पे आता है. क्यों? क्योंकि मैक्सिमम स्पीड यहीं पे होता है और मैक्सिमम स्पीड यहाँ पे होने का मतलब आपको पता होना चाहिए. यू शुड ऑलवेज रिमेम्बर विच इज द फोर्स हियर, mg, और यू कैन ऑल्सो से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स mr ओमेगा स्क्वायर, राइट. देन हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है यू आर सपोज टू फाइंड आउट थीटा. तो कैसे करेंगे, हाउ विल यू फाइंड आउट थीटा? सबसे पहले टेंशन का इक्वेशन, टेंशन इज अपवर्ड्स, t इज ओवर हियर, mg इज डाउनवर्ड, लेट अस से, राइट. तो लोएस्ट पोजीशन पे इक्वेशन क्या लिखा था आपने, t माइनस mg इक्वल टू m v स्क्वायर बाय r m r ओमेगा स्क्वायर इज द सेम थिंग, एक ही बात है, डजंट मैटर. तो t, बट व्हाट इज मैक्सिमम टेंशन? 2mg, but T equal to 2mg, so 2mg minus mg equal to mr omega square, मतलब mg equal to mr omega square, m or m cancel, so g equal to r omega square. हमको चाहिए था theta, and how do you get to theta? omega is equal to 2 पाई पर टाइम पीरियड, ठीक है, लेकिन थीटा कहां से आएगा? हाउ डू गेट थीटा? थीटा कैसे, कहां से लाओगे थीटा? हाउ डू यू गेट टू थीटा? सिंपल है.
तो हमेशा याद रखो द इक्वेशन दैट यू आर यूजिंग बी लिटिल केयरफुल विथ इट. क्यों? क्योंकि अगर मैंने एम बी स्क्वायर बाय आर यूज किया होता, यहाँ पे एम बी स्क्वायर बाय आर यूज किया होता, तो एम बी स्क्वायर बाय आर यूज करने के बाद वॉट आई कैन गेट वी स्क्वायर. वेरी गुड. वी स्क्वायर इक्वल टू आर जी, मतलब वी इक्वल टू अंडर रूट ऑफ आर जी, मतलब फाइनल वेलोसिटी में भी इनिशियल तो जीरो ही थी ना, क्योंकि इनिशियल तो आपने उसको होल्ड करके रखा है, यू नॉट रिलीज इट, तो इनिशियल इज जीरो. तो वी स्क्वायर इक्वल टू आर जी आ गया. अब हमें चाहिए डिस्प्लेसमेंट, लेकिन कौन सा? एंगुलर. तो हमें क्या क्या पता है? वी, हमें क्या पता है? यू. तो वी स्क्वायर इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस, वो यूज करके देखते हैं क्या आता है. वी स्क्वायर इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस, करेक्ट. अब v square is rg, u square is 0, plus 2as. अब 2as यहाँ पे थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा. s मैंने बताया था, अब मैंने आपको बताया था s मतलब h होता है इस केस में, राइट. यहाँ पे ये b is the ग्राउंड, राइट, रेफरेंस. ये हो गया उसका हाइट h, h मतलब s इन दिस केस. और अगर आपको याद होगा, अगर ये लेंथ l है, L या फिर whatever you say, L है, तो ये साइड कितना साइड? इतना साइड, इतना. This is L cos theta. तो ये था L cos theta. मतलब आपको डायग्राम से मिल जाएगा L cos theta plus H is equal to L. तो L cos theta plus H equal to L. तो H equal to L minus L cos theta. L common निकाल लो, 1 minus cos of थीटा, तो एच मिल गया. एच इज एल इंटू वन माइनस कॉस थीटा, तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो एच की जगह पे एच, तो आर जी इक्वल टू टू ए एच. व्हाट इज एच? एल इंटू वन माइनस कॉस ऑफ थीटा. और एज आई टोल्ड यू ए इज जी. व्हाई ए इज जी? बिकॉज यहाँ पे पेंडुलम अपने आप के नीचे आएगा, इट इज बिकॉज ऑफ ग्रेविटी. तो 2gh, तो ये भी g, g और g कैंसल, करेक्ट. देन व्हाट? उसके बाद r एंड l आर सेम, रेडियस एंड l आर सेम, तो बट r इक्वल टू l, तो l इक्वल टू 2l 1 माइनस cos ऑफ थीटा, कैंसल एंड कैंसल. तो यहां से मिल गया आपको 1 बाई 2 इक्वल टू 1 माइनस cos थीटा. cos theta is equal to 1 minus half, मतलब cos theta is half. cos theta की वैल्यू half कब होती है? 60 degrees. तो मिल गया आपको आंसर 60 degree, ऑप्शन नंबर सी. तो एक बार क्वेश्चन वापस समझ लो. हमारे पास एक पेंडुलम जैसा कुछ है विच इज स्विंगिंग इन वर्टिकल प्लेन. आपको पूछा है कि मैक्सिमम कितने एंगल तक जा सकता है. क्यों? अगर मैंने इससे ज्यादा एंगल पे लाया और छोड़ दिया तो नीचे आके रस्सी टूट जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम टेंशन कितना है? 2 mg. तो होगा ये, अगर आप इसको और ऊपर ले जाते और छोड़ देते तो ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट हो जाता काइनेटिक में. ज्यादा काइनेटिक मतलब स्पीड ज्यादा, स्पीड ज्यादा मतलब वायर विल ब्रेक. तो मैक्सिमम पूछा है तो आपको ये पता होना चाहिए. नंबर वन, मैक्सिमम हमेशा होता है लोएस्ट पोजीशन पे. टेंशन इज मैक्सिमम एट लोएस्ट पोजीशन. इसलिए मैंने पी माइनस एम जी इक्वल टू एम बी स्क्वायर बाय आर लिखा है, बिकॉज इट इज एट लोएस्ट पोजीशन. मैक्सिमम टेंशन इज इक्वल टू 2 mg. तो यहाँ से मिल गया वी स्क्वायर इक्वल टू आर जी. अब गलती कहाँ होती है? जैसे वर्टिकल सर्कुलर मोशन सुना तो हमको लगता है नीचे होता है अंडर रूट ऑफ 5 rg. वो कब? जब मोशन कंप्लीट हुआ हो तब. कंप्लीट हुआ क्या है? सर्कल नहीं. तो फाइंड करना पड़ेगा वी स्क्वायर इक्वल टू आर जी. फिर वी पता है, यू पता है, तो वी स्क्वायर इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस. ए की जगह पे जी, एस की जगह पे एच. बट एच तो पहले फाइंड किया था हमने, बहुत सारे क्वेश्चंस में किया है. एच इज एल इंटू वन माइनस कॉस थीटा. सब्स्टिट्यूट कर दो एंड डन. थीटा इज 60 degrees. दिस इज क्वेश्चन नंबर 17. नेक्स्ट क्वेश्चन. A car is moving on unbanked circular bend.
बैंड मतलब रोड बेसिकली. तो यू हैव अ कार विच इज मूविंग ऑन एन अनबैंड सर्कुलर बैंड ऑफ रेडियस 50 मीटर एट अ स्पीड ऑफ 36 किलोमीटर पर आवर. द एंगल ऑफ बैंकिंग रिक्वायर्ड फॉर सेफ टर्निंग ऑफ द कार इज, मतलब पहले तो बताया है कि बैंकिंग किया ही नहीं है, पर फिर बोल रहा है कि बैंकिंग करना होगा तो कितना एंगल ऑफ बैंकिंग होना चाहिए. इन शॉर्ट इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. तो आपको क्या दिया है आर, और क्या दिया है वी, लेकिन वी क्या है 36 किलोमीटर पर आर. तो डू यू रिमेम्बर थीटा इज टैन इनवर्स ऑफ वी स्क्वायर बाय आर जी. वी 36 किलोमीटर पर आर, 36 5 बाय 18 से मल्टीप्लाई करोगे तो मिल जाएगा मीटर पर सेकेंड, तो 10 मीटर पर सेकेंड. तो थीटा इज टैन इनवर्स ऑफ, टेन इनवर्स ऑफ वी स्क्वायर, वी स्क्वायर मतलब 10 का स्क्वायर, तो 10 का स्क्वायर इज 100 और आर की वैल्यू है 50 और जी की वैल्यू है 10, तो आ गया 1/5 मतलब 0.2, तो टेन इनवर्स ऑफ 0.2 हो गया. क्वेश्चन खत्म. 10 इनवर्स ऑफ 0.2 ऑप्शन नंबर बी. नेक्स्ट क्वेश्चन. A string of length 1 meter is fixed at one end with bob of mass 100 grams and the string makes 2/π revolutions per second. मतलब frequency दिया है आपको. Around a vertical axis, when the string makes क्या बोला है? What is it doing? It is moving around vertical axis. मतलब कौन सा motion? हाँ, लेकिन कौन सा पेंडुलम? कॉनिकल पेंडुलम. तो आगे बोला है द एंगल ऑफ इंक्लिनेशन ऑफ द स्ट्रिंग विद द वर्टिकल, मतलब सेमी वर्टिकल एंगल ऑफ द कोन. आपको याद होगा हमारे पास कॉनिकल पेंडुलम था और कॉनिकल पेंडुलम के केस में एक बॉब था विच वॉज मूविंग इन हॉरिजॉन्टल सर्कल, जो एंगल बना थीटा, ये पूछा है राइट. इंक्लिनेशन विद वर्टिकल मतलब थीटा पूछा है. तो डू यू रिमेम्बर इसका और वो जो पिछला केस था व्हीकल ऑन अ बैंक रोड, दोनों का इक्वेशन बनता है सेम. तो हमको ये पता होना चाहिए कि tan थीटा इज इक्वल टू वी स्क्वायर बाय आर जी, करेक्ट. अब हमको दिया क्या क्या है, हमें दिया है मास और हमें और एक चीज बताई है विच इज लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग, लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग. ओके, तो मैं डायग्राम ड्रॉ करता हूँ क्योंकि यू विल बी कंफ्यूज अदरवाइज. यू शुड नो length of the string in this case is not radius. इस केस में length of the string radius नहीं होता है, वो होता है vertical circular motion में. इस केस में radius of circular motion is, अगर आपको याद होगा तो पता होना चाहिए, r equal to l sin theta. तो क्यों? क्योंकि sin theta क्या होता है? अपोजिट साइड अपॉन hypotenuse. तो r equal to l sin theta, ये पता होना चाहिए. तो R इक्वल टू L मत लिख देना, वो कौन सा केस होता है? वर्टिकल सर्कुलर मोशन. कॉनिकल पेंडुलम में R इक्वल टू L साइन थीटा, दिस इज व्हाट यू गेट. हमें फाइंड क्या करना है, क्या फाइंड करना है? एंगल ऑफ इंक्लिनेशन मतलब थीटा फाइंड करना है. तो थीटा या तो टेन इनवर्स में आएगा या अच्छा कॉस इनवर्स में भी आ सकता है. कैसे? सिंपल. यू नो You can also write down V equal to R omega, क्योंकि circular motion है तो R square omega square upon RG, cancel and cancel. So you get, what do you get is tan theta. मैंने omega के terms में क्यों लिखा होगा? Because n दिया है, n कितना है? 2/π. यहां से आपको मिल जाएगा omega. Omega क्या? 2πn. तो omega is 2πn. तो 2π × 2/π कैंसिल, तो कितना आ गया? 4. तो ओमेगा की वैल्यू है 4. आर पता नहीं यार, आर इज एल साइन थीटा. ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा कितना? 4. 4 स्क्वायर इज 16 अपॉन जी, जी की वैल्यू 10. व्हाट इज टेन थीटा? साइन थीटा बाय कॉस थीटा इक्वल टू 16 एल अपॉन 10 इंटू साइन थीटा.
sin theta, sin theta cancel. Cos theta is equal to 10 by 16 L. L की वैल्यू कितनी थी? 1 मीटर. तो L is 1 मीटर. 10 by 16. What is 10 by 16? 5 by 8. तो what is theta? Cos inverse of 5 by 8. तो ऐसा मिलना चाहिए. Cos inverse of 5 by 8. Option number D. Next question. A small particle of mass 0.36 gram rests on a horizontal turntable at a distance of 25 centimeter from the axis of the spindle. तो पहले तो question समझ लो. हमारे पास एक small particle है जिसका mass है 0.36 gram. It is at rest on horizontal turntable at a distance of 25 centimeters from the axis of spindle. The turntable is accelerated at a rate of 1/3 radian per second square. Matlab, this motion is not uniform. It is non-uniform circular motion. The moment you hear non-UCM, there are two components of acceleration, centripetal and tangential. Centripetal is v square by r, ya fir r omega square, ya fir v omega. Tangential acceleration, wo hum find kar lenge, r alpha. Tangential is always r alpha. Usmein se alpha to diya hai, r bhi diya hai, 25. The frictional force that the table exerts on the particle 2 seconds after the startup is. So, pehle question ko ekdam acche se samajh lo. Very good question and very easy question. Hamare paas ek turntable hai. Turntable matlab is like a disc, by the way. Humko yahan pe moment of inertia ki zarurat nahi hai, but you should know. This is a turntable. And you have an axis. Axis matlab usko ye about this axis the turntable will rotate. इसके ऊपर एक particle रखा है 25 centimeter distance पे, मतलब यहाँ पे. तो जब ये turntable rotate होगा तो particle क्या करेगा? Circular motion perform करेगा with radius of 25 centimeter. Correct. आपको पूछा है what is the frictional force? कितने time के बाद? 2 seconds के बाद. तो frictional force, पहले तो ये समझ लो कि कौन सा फ्रिक्शनल फोर्स? स्टैटिक फ्रिक्शनल फोर्स. क्यों? क्योंकि अगर स्टैटिक फ्रिक्शन ओवरकम हो गया तो दिस विल स्टार्ट स्लाइडिंग आउटसाइड, राइट? तो नंबर वन, यू शुड नो विच फोर्स आर दे आस्किंग यू टू फाइंड. क्या पूछा है? फ्रिक्शनल फोर्स. फ्रिक्शनल फोर्स इज इक्वल टू टोटल फोर्स एक्टिंग ऑन द बॉडी. क्यों? अगर 11th स्टैंडर्ड के बेसिक्स याद होंगे, हमारे पास एक टेबल है, उसके ऊपर एक ऑब्जेक्ट है. ऑब्जेक्ट पे हम लगा रहे हैं फोर्स और हम बोलते हैं कि ऑब्जेक्ट मूव नहीं होगा जब तक एक्सटर्नल फोर्स से स्टैटिक फ्रिक्शन को ओवरकम नहीं करेगा. फिर आप लिख देते हो अप्लाइड फोर्स इज इक्वल टू फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन. तो स्टैटिक फ्रिक्शन का फोर्स फाइंड करना हो तो क्या फाइंड करना है? बॉडी पे कितना फोर्स लग रहा है. हमको इस क्वेश्चन में भी क्या फाइंड करना है? फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन. मतलब क्या फाइंड करना है? मतलब ये फाइंड करना है कि जो पार्टिकल है, इस पार्टिकल का टोटल फोर्स कितना है. सिंपल. इफ यू वांट टू फाइंड आउट फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, इट मींस दे आर आस्किंग यू व्हाट इज द टोटल फोर्स. क्योंकि टोटल फोर्स को किसने बैलेंस कर दिया? स्टैटिक फ्रिक्शन ने. तो बैलेंस कर दिया मतलब एफ एस इक्वल टू टोटल फोर्स एक्टिंग. अब अगर आप इस पार्टिकल का सोचोगे, ये पार्टिकल क्या कर रहा है? सर्कुलर मोशन. कौन सा सर्कुलर मोशन? Non-UCM. Non-UCM में acceleration के होते हैं दो component. एक जाता है यहाँ पे towards center, एक होता है tangential. तो tangential acceleration होगा अगर और centripetal भी है तो दो forces भी है. क्योंकि मैं इसको mass से multiply करता हूँ तो मुझे मिल जाता है tangential force. अगर मैं इसको mass से multiply कर देता हूँ मुझे मिलता है centripetal force. तो दो forces है. दोनों फोर्सेस का रिजल्टेंट कहाँ जाएगा? अलोंग द डायगोनल. अलोंग द डायगोनल. अलोंग द डायगोनल मतलब यहाँ पे जाएगा. तो आपको पूछा क्या है? आपको पूछा है व्हाट इज दिस फोर्स एक्टिंग, बिकॉज़ दिस फोर्स एक्टिंग इज नथिंग बट फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एंड इट इज नथिंग बट एफ टी स्क्वेयर प्लस एफ सी स्क्वेयर. क्यों? क्योंकि ये दोनों फोर्सेज दे आर एट 90 डिग्री टू ईच अदर.
तो पहले वेक्टर का स्क्वायर प्लस दूसरे वेक्टर का स्क्वायर उसका स्क्वायर रूट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी कॉस थीटा, बट थीटा इज 90, तो अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। बट इफ यू रिमेम्बर टेंजेंशियल फोर्स इज मास इनटू टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हमेशा होता है लीनियर एक्सेलरेशन, लीनियर एक्सेलरेशन होता है आर इनटू अल्फा। डू यू नो व्हाट इज आर? 25 सेंटीमीटर। डू यू नो व्हाट इज अल्फा? 1/3। व्हाट इज मास? 0.36। तो 0.36 ग्राम में है, तो यहां लिख देता हूं मैं, मास है 0.36 ग्राम, तो मतलब 36 × 10⁻⁵ किलोग्राम, ग्राम का किलोग्राम और पॉइंट हटा दिया तो 10⁻⁵, और आपको दिया है रेडियस 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर मतलब 25 × 10⁻² मीटर, तो सब्स्टिट्यूट कर दो यहाँ पे 20, अच्छा ये था 36 × 10⁵, मास 36 × 10⁻⁵, आर कितना 25 × 10⁻², अल्फा कितना 1/3, 1 × 12 × 25 = 300, 25 × 10 = 250, 2 = 50, 250 + 50 = 300, 300 और ये 10⁻², ये तो हो जाएगा न्यूट्रलाइज और ये बचेगा 10⁻⁵, तो ये और ये तो गया, तो 3 × 10⁻⁵ न्यूटन। ये कौन सा फोर्स है? टेंजेंशियल। एक बार आंसर चेक कर लो, माइक्रो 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 मतलब सही है, 10⁻⁵ आना चाहिए, यस, तो यू हैव 10⁻⁵ हियर। अभी तक आपने एक ही फोर्स फाइंड किया, कौन सा? टेंजेंशियल। सेंट्रीपिटल कैसे फाइंड करते हो? हाउ डू फाइंड आउट सेंट्रीपिटल फोर्स? हाउ डू यू फाइंड आउट सेंट्रीपिटल फोर्स? सेंट्रीपिटल फोर्स इज एम वी स्क्वायर बाय आर, या फिर एम आर ओमेगा स्क्वायर, या फिर एम वी ओमेगा। तो आर तो पता है, वी पता है क्या? वी पता है नहीं, तो वी पता कैसे करेंगे? हाउ विल यू फाइंड आउट व्हाट इज वी? या फिर जो जो फाइंड कर सकते हो उसके ही टर्म्स में लिखना पड़ेगा। तो ओमेगा फाइनल इक्वल टू ओमेगा इनिशियल प्लस, अच्छा, अल्फा टी, गुड। तो ओमेगा फाइनल मतलब वी का इक्विवेलेंट फाइंड कर सकते हो, यू कैन फाइंड आउट ओमेगा फाइनल विच इज ओमेगा इनिशियल प्लस अल्फा टी। इनिशियल तो जीरो था, अल्फा था 1/3, इसको बोला था आफ्टर 2 सेकेंड मतलब 2/3, ओमेगा फाइनल तो मिल गया, ओमेगा फाइनल मिल गया, हो गया क्वेश्चन सॉल्व। कैसे? एम आर ओमेगा स्क्वायर, तो एम आर ओमेगा स्क्वायर यूज कर लेना यहाँ पे, एम आर ओमेगा स्क्वायर, तो सेंट्रीपिटल फोर्स इज एम विच इज 36 × 10⁻⁵, आर इज 25 × 10⁻², और ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा इज 2/3 का स्क्वायर इज 4/9, राइट, 9 ones are and 9 fours are 25, 4 is 100, ये 100 और ये 10⁻², कैंसल, तो आ गया 4 × 10⁻⁵, इससे पहले था 3, 3² = 9, 4² = 16, 50, राइट, तो सिर्फ वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे तो हो जाएगा सॉल्व, एफ सी स्क्वायर प्लस एफ टी स्क्वायर का स्क्वायर रूट, एफ सी स्क्वायर, एफ सी इज 3 × 10⁻⁵, उसका सॉरी 4 का स्क्वायर 16 × 10⁻⁰ प्लस 9 × 10⁻⁻, तो ये आपके पास आ जाएगा रूट ऑफ 25 × 10⁻⁰, मतलब आ जाएगा 5 × 10⁻⁵, मतलब आ जाएगा 50 × 10⁻⁶, और 10⁻⁶ मतलब माइक्रो, तो 50 μN, तो यू विल हैव टोटल फोर्स ऑफ 50 μN एक्टिंग ऑन द पार्टिकल। तो वापस एक बार समझ लो, जब आपको फ्रिक्शनल फोर्स पूछा हो, फ्रिक्शनल फोर्स कहां से आएगा? टोटल फोर्स से आएगा। टोटल फोर्स कौन कौन सा? एक टेंजेंशियल है, एक सेंट्रिपिटल है, तो दोनों का क्या? रिजल्टेंट। दोनों का रिजल्टेंट कहां आएगा? डायगोनल।
तो टेंजेंशियल फोर्स कैसे निकालते हो? टेंजेंशियल फोर्स इज मास इनटू एक्सेलरेशन. व्हाट इज एक्सेलरेशन? आर अल्फा. ये आर अल्फा ये लीनियर एक्सेलरेशन और एंगुलर एक्सेलरेशन का रिलेशन है. ये सेंट्रीपिटल नहीं है. सेंट्रीपिटल क्या है? क्या है? आर ओमेगा स्क्वायर. ओमेगा कैसे फाइंड करोगे? ओमेगा फाइनल इक्वल टू ओमेगा इनिशियल प्लस अल्फा टी. अल्फा था 1/3, टी था 2, तो 2/3. वहां से मिल जाएगा आपको सेंट्रीपिटल फोर्स. दोनों वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे एंड देन यू विल बी सिंप्लीफाइंग इट. तो क्वेश्चन नंबर था 20, राइट? तो इफ यू हैव 4 एंड इफ यू हैव 3 और उसका स्क्वायर और उसका स्क्वायर रूट, मतलब पहला नंबर आएगा 5. इफ यू हैव 3 एंड 4, 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर, 9 प्लस 16, 25 का रूट 5. तो पहला नंबर क्या आएगा? 5. ऐसा एक ही ऑप्शन था जिसमें पहला नंबर क्या है? 5. तो पूरा कैलकुलेशन तक जाने की जरूरत नहीं होती है. दिस इज व्हाट यू नीड टू लर्न. नेक्स्ट क्वेश्चन. सबका ध्यान यहां पे. नेक्स्ट क्वेश्चन. एन एरोप्लेन इज मूविंग इन सर्कुलर पाथ विथ स्पीड 250 किलोमीटर पर आवर. व्हाट इज द चेंज इन वेलोसिटी इन हाफ रिवोल्यूशन? जोक 500 किलोमीटर पर आवर. क्यों जोक? ये जोक मैंने आपको तीन तरीके से बताया, थ्री मेथड्स. हमने एक क्लॉक लिया था, उसमें सेकेंड हैंड का टिप था, हमने डिराइव किया था डेल्टा वी इक्वल टू 2v sin θ/2. मैंने तब बताया था कि वो क्लॉक हो, वो पार्टिकल हो, वो एरोप्लेन हो, वो कुछ भी हो, हाफ रिवोल्यूशन की जब बात करोगे तो एंगल कितना बनेगा? 180. स्पीड तो चेंज होगा नहीं क्योंकि स्पीड क्या बोला है? कॉन्स्टेंट. तो चेंज क्या हो रहा है? डायरेक्शन. हाफ रिवोल्यूशन में एंगल कितना कवर किया? 180. 180 डिग्री बाई टू कितना? 90. तो 2v sin 90. साइन 90 कितना? 1. तो 2 into v कितना? 250. 250 into 2 कितना? 500. तो मैंने पहले ही बता दिया हाफ रिवोल्यूशन में चेंज इज ऑलवेज 2 times ऑफ ओरिजिनल स्पीड विच इज 250 into 2, 500 किलोमीटर पर आवर. गुड. व्हाट विल बी द चेंज इन 1/4? 1/4 मतलब 90 डिग्री. साइन 90/2, 45. साइन 45 इज 1/√2. तो 2v/√2 मतलब v/√2 मतलब 250/√2 जो है नहीं. और अगर 3/4 बोला तो 270. राइट, गुड. और पूरा एक राउंड बोला तो 0. दैट इज ऑप्शन नंबर डी. नेक्स्ट क्वेश्चन. अगला क्वेश्चन. अ सिंपल पेंडुलम ऑफ लेंथ एल एंड मास एम इनिशियली एट लोवेस्ट पोजिशन. इट इज गिवन मिनिमम हॉरिजॉन्टल स्पीड नेसेसरी टू मूव इन अ सर्कुलर पाथ अबाउट द पॉइंट ऑफ सस्पेंशन. द टेंशन इन द स्ट्रिंग एट द लोवेस्ट पोजिशन ऑफ द बॉब इज 6 Ng. वर्टिकल सर्कुलर मोशन बन गया ये. तो आपको ये पता होना चाहिए, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं करते क्योंकि पता होता है हमको. अगर हमारे पास एक सिंपल पेंडुलम है, इफ यू हैव अ सिंपल पेंडुलम, राइट? ऐसा सिंपल पेंडुलम है, उसको आपने एक मिनिमम वेलोसिटी दे दी सच दैट इट परफॉर्म्स सर्कुलर मोशन. कौन सा सर्कुलर मोशन? वर्टिकल. फिर आपको पूछा है व्हाट इज टेंशन एट द लोएस्ट पोजिशन. आपको पता नहीं क्या? लोएस्ट पोजिशन बी और हाईएस्ट ए. डू यू रिमेम्बर TB-TA वॉज 6 Ng. उसमें से फिर आपने बोला था कि TA तो 0 ही होता है. तो TB-TA इज इक्वल टू 6 Ng. बट इन वर्टिकल सर्कुलर मोशन यू शुड नो कि TA तो होता ही 0 है. तो TB कितना हो गया? 6 Ng. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इट इज 6 Ng. तो वी विल स्किप दिस बिकॉज नो नीड टू सॉल्व. देन अगला क्वेश्चन. अ पार्टिकल, दिस इज वेरी गुड. तो ध्यान दो, दिस इज रियली रियली गुड एंड समथिंग न्यू. अ पार्टिकल इज मूविंग इन सर्कुलर पाथ. द एक्सेलरेशन एंड मोमेंटम ऑफ द पार्टिकल एट सर्टन मोमेंट आर
a bar equal to 4i cap plus 3j cap meter per second square and p bar equal to 8i cap minus 6j cap kilogram meter per second. The motion of the particle is uniform circular motion, accelerated circular motion, d accelerated circular motion. We cannot say anything with a bar and p bar only. Which option? Option? Which option? Option D. We cannot say anything with A bar and P bar only. So, agar aisa hai, to you have minus one. Ab aisa hai. That is why I told you it is very interesting. So, sabka dhyan yahan pe. Bahut very very interesting question. Ek cheez yaad rakhna. Agar UCM hota, this question is basically combination of two different concepts. अगर UCM होता तो आपको पता होना चाहिए कि UCM के केस में टेंजेंशियल डायरेक्शन में होता है वेलोसिटी और रेडियल होता है एक्सेलरेशन. तो जिस डायरेक्शन में, क्योंकि इन केस ऑफ UCM यू हैव ओनली वन एक्सेलरेशन विच इज सेंट्रीपिटल और ये है v. जिस डायरेक्शन में v उस डायरेक्शन में p, करेक्ट. मतलब p बार और a बार में एंगल कितना? वेरी गुड. अगर P बार और A बार में एंगल 90 है तो मोशन कौन सा है? UCM. Do you remember कि A बार डॉट P बार is AP cos of theta. तो can you find out what is theta? It will be A बार डॉट P बार upon AP. अगर आपको चैप्टर नंबर 2 11 का याद है तो A बार डॉट P बार is AX PX plus AY PY अपॉन ए एंड पी, राइट. तो आपके पास ए एक्स है, आपके पास ए वाई है, आपके पास पी एक्स है, आपके पास पी वाई है. और अगर डॉट प्रोडक्ट जीरो आ गया तो एंगल 90 है और एंगल, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू परपेंडिकुलर वेक्टर्स इज जीरो. अगर जीरो आ गया तो एंगल 90 है. और अगर एंगल 90 है तो उस केस में, इफ एंगल इज 90, तो इन दैट केस व्हाट वी कैन से इज मोशन इज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, राइट. करेक्ट. अब चेक कर लो, चेक कर लो, वेट अ मिनट, राइट. अब आगे हम चेक तो करने वाले हैं, बट अगेन पार्ट नंबर टू. तो व्हाट इज पार्ट टू? पार्ट टू है, अगर आपके पास नॉन यूसीएम होता, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में दो केस है, एक है एक्सेलरेटेड केस, एक है डी एक्सेलरेटेड केस, राइट. नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में दो केस. अब इफ यू रिमेंबर अगेन, यहां पे होते हैं दो एक्सेलरेशन, एक होता है सेंट्रीपिटल, एक होता है टेंजेंशियल. दोनों का रिजल्टेंट जाता है अलोंग द डायगोनल. तो मैं यहां पे सेंट्रीपिटल को हटा देता हूं. ये आ गया आपके पास ए बार, और आपको पता है टेंजेंशियल डायरेक्शन में कौन होता है? पी बार, करेक्ट, राइट. तो याद रखना, ऑलवेज रिमेंबर, मैं वापस बता रहा हूं, अगर एक्सेलरेटेड होगा तो इसके लिए जो इस चैप्टर का स्टेट बोर्ड का जो दूसरा या पहला लेक्चर था, मैंने उसमें आपको बताया था डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट एंड डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी आर सेम. डायरेक्शन ऑफ ए is either in the direction of v or opposite to v, depending on final speed ya initial se zyada hai ya kam hai. To agar aapko yaad hoga, a equal to v minus u by t, agar v u se zyada hai to a positive hai. A positive hai matlab a aur v aur x tino ka direction kya hai? Same. Agar ulta case hai, if v is less than u, to a negative hai. ए नेगेटिव का मतलब एक्स और वी का डायरेक्शन तो सेम है लेकिन ए का है अपोजिट. तो ये याद रखो, ये याद रखना बहुत जरूरी है. बिकॉज व्हाई? मैंने यहाँ पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कहाँ पे लिया है? इन द डायरेक्शन ऑफ वी. वेयर आर वी टेकिंग टेंजेंशियल एक्सेलरेशन? इन द डायरेक्शन ऑफ वी. मैं वहां भी बता देता हूं, बिकॉज यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस वेरी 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 वेल. ये ऐसा केस था हमारे पास, दिस इज वॉट वी हैड. ये है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन. अगर आपने टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और वी को सेम डायरेक्शन में बता दिया, मतलब आप बोल रहे हो ये एक्सेलरेशन है, रिटार्डेशन नहीं.
और अगर आपने वैसा दिखाया है तो इसका मतलब सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का रिजल्टेंट आएगा यहां पे हियर। अगर ऐसा आया, ये कौन है, ये रिजल्टेंट ए है, और यहां पे ये कौन था, ये मोमेंटम था। दोनों में एंगल कितना बना है, लेस देन 90, मतलब एक्यूट एंगल। तो अगर ए बार डॉट पी बार निकालने के बाद कैसे निकालोगे, कॉस ऑफ थीटा इक्वल टू ए बार डॉट पी बार अपॉन एपी, मतलब क्या करोगे, एक्स पी एक्स प्लस ए वाई पी वाई अपॉन एपी। अगर ये पॉजिटिव आया तो पता होना चाहिए कॉस की वैल्यू पॉजिटिव 0 और 90 के बीच में होती है। तो अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ गई मतलब एंगल क्या हो गया, एक्यूट, और एंगल एक्यूट होना मतलब एक्सेलरेटेड नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, राइट। तो मैथ्स लगेगा यहाँ पे, तब जाके फिजिक्स होगा। तो नंबर टू, बी केस इज डी एक्सेलरेटेड, मतलब रिटार्डेड बेसिकली। तो डी एक्सेलरेटेड यूनिफॉर्म सॉरी नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन इस केस में उल्टा है। इस केस में उल्टा कैसे है तो वो भी समझ लो। रिमेंबर दो चीजें फिक्स है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन और वेलोसिटी का डायरेक्शन। वेलोसिटी का डायरेक्शन मतलब मोमेंटम का डायरेक्शन फिक्स है, ये क्या है, सेंट्रीपिटल है। लेकिन अगर डी एक्सेलरेटेड होता तो डी एक्सेलरेटेड में जो वेलोसिटी का डायरेक्शन होता है उसको उल्टा कौन होता है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, क्योंकि ये डी एक्सेलरेशन है मतलब नेगेटिव है। तो इन दोनों का रिजल्टेंट कहां गया, नीचे, नीचे मतलब हियर, राइट। तो यहां पे आपको मिल गया ए, ये आ गया रिजल्टेंट ए। रिजल्टेंट ए, व्हाट इज द एंगल ऑफ रिजल्टेंट ए विथ पी बार, ऑब्ट्यूज, मतलब थीटा ग्रेटर देन 90। तो ऐसे क्वेश्चंस में समरी, जस्ट अ समरी, तो यहां पे यू कैन से इफ थीटा इज 90, थीटा इज 90 का मतलब क्या, UCM, right? Then, if theta in this case is acute मतलब 0 से 90 के बीच में, so if theta is greater than 0, less than 90, then accelerated non-UCM. If theta is greater than 90 but less than 180, then deaccelerated non-UCM. So deaccelerated motion. So अब इतना अगर पता है तो now you can solve that question, because आपके पास a bar दिया है, आपके पास p bar दिया है। If you see a bar is 4i cap, 3j cap, this is 8i cap, 6j cap. तो क्या था, 4i cap, 8i cap, 3j cap, minus 6j cap, SI unit. AX, AY, PX, PY. And because you know what is cos theta? What is cos theta? A bar dot P bar upon AP. A bar dot P bar is AX, PX plus AY, PY. और अंडर रूट ऑफ ए एक्स स्क्वायर प्लस ए वाई स्क्वायर, अंडर रूट ऑफ पी एक्स स्क्वायर प्लस पी वाई स्क्वायर। बेसिक्स चाहिए, 11 के बेसिक्स होने ही चाहिए, नहीं तो गए काम से। ये पता होना ही चाहिए, नहीं पता तो थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट डालने पड़ेंगे। व्हाट इज एक्स, व्हाट इज एक्स, 4। व्हाट इज पी एक्स, 8। व्हाट इज ए वाई, What is py? तो अभी अंडर रूट ऑफ, ये पहला जो है ना वो a है, 4 and 3, 4 square plus 3 square, दूसरा मतलब 8 square plus 6 square। अभी नींद में से भी उठ के पता होना चाहिए 4 square plus 3 square का रूट इज 5 and that is 10, 5 और ये 10, ऊपर 32 minus 18, what is 32 minus 18, 14। इसके आगे आई डोंट केयर, पॉजिटिव आया, जीरो नहीं आया, नेगेटिव नहीं आया, पॉजिटिव आया। पॉजिटिव आया मतलब एंगल इज एक्यूट। अगर एंगल एक्यूट, एक्सेलरेटेड
सर्कुलर मोशन, ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन 24th, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम नेक्स्ट सेट एंड पहला ही क्वेश्चन बहुत सिंपल है। द फोर्स 7i cap + 3j cap - 5k cap newton प्रिंट नहीं हुआ, एक्स ऑन अ पार्टिकल होज पोजिशन वेक्टर इज i cap - j cap + k cap meter, व्हाट इज द टॉर्क एक्टिंग ऑफ अ गिवन फोर्स अबाउट द ओरिजिन। टॉर्क एक्टिंग इज आर बार क्रॉस एफ बार, तो दे जस्ट वॉन्ट टू चेक कि आपको क्रॉस प्रोडक्ट निकालते आता है कि नहीं। तो याद होना चाहिए आई कैप जे कैप और के कैप, आर के कंपोनेंट्स पहले, क्योंकि आर पहले लिखा है। कौन कौन सा आर? 1 - 1 - 1 आर के पहले, 1 - 1 - 1 1 - 1 1 एफ के बाद में 7 - 3 - 5। अब इसको सॉल्व कैसे करते हो? पहला रो पहला कॉलम छोड़ दो और जो बच गया उसका डिटरमिनेंट लेना पड़ता है, उसका डिटरमिनेंट लेना पड़ता है, मतलब -5 × -5 - 3 - j cap। पहला रो सेकंड कॉलम छोड़ दो, -5 - 7 + k cap। पहला रो तीसरा कॉलम छोड़ दो, 3 - -3 - 3 + 7, तो ये आ जाएगा 2i cap + 12 j cap + 10 k cap, 2 = 12 = 10 2 = 12 = 10। अब ये कहीं पे भी नहीं है, इसका मतलब प्रिंटिंग मिस्टेक है क्या? नहीं नहीं है, नहीं है, 2 = 12 = 10 12 = 12 = 10 हो गया यहाँ पे, तो देर इज प्रिंटिंग मिस्टेक हियर। तो ऑप्शन नंबर ए विथ 2, दिस इज व्हाट यू विल कैच, सिंपल। या मोमेंट ऑफ इनर्शिया, नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिलेटेड टू मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अ सॉलिड सिलेंडर, डू यू रिमेंबर सॉलिड सिलेंडर इज लाइक डिस्क। सॉलिड सिलेंडर ऑफ मास m एंड रेडियस r रोटेट्स अबाउट इट्स एक्सिस, अबाउट इट्स एक्सिस मतलब एक्सिस पासिंग थ्रू सेंटर एंड परपेंडिकुलर टू इट्स प्लेन। व्हाट इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ डिस्क अबाउट इट्स एक्सिस? mr² / 2, राइट। आपको पूछा है व्हाट इज रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, जोक, व्हाट इज रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी? ½ i ω² व्हाट इज i/2, तो कितना? 1/4 mr² ω² ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, 2 masses each of mass m are attached to the end of a rigid massless rod. 2 masses each of mass m are attached to the end of rigid massless rod of length l. The moment of inertia of the system about an axis passing through center of mass and perpendicular to its length. हमारे पास एक मासलेस रॉड है, इस मासलेस रॉड के एंड पे एट द टू एंड्स व्हाट यू हैव इज 2 masses, दोनों का मास कितना है? सेम है, तो ऐसा है। देन लेंथ कितना है रॉड का? एल। द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द सिस्टम अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ मास एंड परपेंडिकुलर टू द लेंथ, मतलब इट इज समथिंग लाइक दिस, गुड। So you are supposed to find out what is moment of inertia of the system. सबसे पहले यहाँ पे 3 चीजें हैं, 2 mass और 1 rod. उसमें से rod क्या है? Massless है. तो हमको moment of inertia find करना है, तो किसका करना है? दोनों spheres का, दोनों masses का. Then you should always know
this distance will be L by 2, this will be L by 2. आपको याद होगा अगर एक पॉइंट मास है, इफ यू हैव अ पॉइंट मास, इफ इट इज रोटेटिंग अबाउट सम एक्सिस, तो वो होता है एम आर स्क्वायर, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज एम इनटू आर स्क्वायर, मतलब बेसिकली एम इनटू के स्क्वायर भी बोल सकते हो, वेयर के इज रेडियस ऑफ गायरेशन। जब ये सिस्टम रोटेट होगा तो बॉल नंबर वन एंड बॉल नंबर टू रोटेट होगा, तो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द सिस्टम विल बी मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ फर्स्ट बॉल प्लस सेकेंड बॉल। फर्स्ट बॉल में एम के स्क्वायर, सेकेंड बॉल का भी एम के स्क्वायर, मैंने दोनों को एम के स्क्वायर लिखा क्योंकि दोनों का मास क्या है सेम, दोनों का के क्या है सेम, तो यह आ जाएगा 2m के स्क्वायर। व्हाट इज के? l बाय 2, तो 2m के इज l बाय 2 का स्क्वायर, तो l स्क्वायर बाय 4, तो कितना आ गया ml स्क्वायर बाय 2 है, क्या ml स्क्वायर बाय 2 ऑप्शन नंबर बी।